जिहड़ा राजीव गांधी मारिया सी जिन्हां ने उत्थे लंका दे उहदे तमिलनाडु दे विच ਉਹ ਬੰਦਾ ਵੀ ਰਿਹਾ ਕਰਤਾ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਜੱਫੀ ਪਾ ਕੇ ਉਹਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲਓ ਕਿ ਦਵਿੰਦਰਪਾਲ ਭੁੱਲਰ ਜੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਸਜ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰਤੀ ਸਾਰੇ ਆਰਡਰ ਹੋ ਗਏ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ ਦਿੱਲੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਟਿੱਕਾ ਲਾਈ ਬੈਠੀ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਰਹੀ ਹਾਲਾਂਕਿ ਭੁੱਲਰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਲਿਖਦੇ ਆ ਕਿ ਬੜਾ ਖਤਰਨਾਕ ਬੰਦਾ ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡਤਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋ ਜੂ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਖੁਦ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੇ 1999 ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜਿਆਂ ਕਰਕੇ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਲਿਆਂਦਾ ਸੀਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਸੀਗੇ ਕਿ ਸਾਰੇ ਹੀ ਆਪਾਂ ਇੱਕਮਤ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕਜੁੱਟ ਹੋ ਕੇ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਾ ਕੇ ਜਿਤਾ ਕੇ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਬਾਹਰ ਲਿਆਈਏ ਅਤੇ ਵੀਰ ਜੀ ਰਾਜੋਆਣਾ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀਰ ਜੀ ਰਾਜੋਆਣਾ ਜੀ ਜੋ ਵੀ ਕਹਿਣਗੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਵੇਗਾ ਜੀ ਵੀਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਫੈਕਟ ਨਿਊਜ਼ ਸੰਗਰੂਰ 'ਚ ਜਿਮਨੀ ਚੋਣਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਜ਼ੋਰਾਂ ਸ਼ੋਰਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਜੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਭਾਈ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਰਾਜੋਆਣਾ ਦੀ ਭੈਣ ਕਮਲਦੀਪ ਕੌਰ ਦੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਚੋਣ ਲੜਨ ਤੋਂ ਸਾਫ਼ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਵਫਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਪਹੁੰਚਿਆ ਅਤੇ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਚੋਣ ਲੜਨ ਕਿਉਂਕਿ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਕਮਲਦੀਪ ਕੌਰ ਨੇ ਇਹ ਚੋਣਾਂ ਇਸ ਲਈ ਲੜਨ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਘਰੇਲੂ ਕਾਰਨ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਚੋਣਾਂ ਨਹੀਂ ਲੜ ਸਕਦੇ ਪਰ ਹੁਣ ਕਮਲਦੀਪ ਕੌਰ ਨੇ ਇਹ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਭਾਈ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਰਾਜੋਆਣਾ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਹੀ ਚੋਣ ਲੜਨਗੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਮੰਤਰੀ ਵਿਰਸਾ ਸਿੰਘ ਵਲਟੋਹਾ ਅਤੇ ਸਿਕੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮਲੂਕਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੰਦੀ ਸਿੱਖ ਜੋ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਨੇ ਅਤੇ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਵੀ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਉਹ ਇੱਥੇ ਕਮਲਜੀਤ ਕੌਰ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਚੋਣ ਲੜਨ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕਰਨ ਆਏ ਨੇ ਉੱਧਰ ਜਦੋਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰ ਰਵਨੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟੂ ਨੇ ਭਾਈ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਰਾਜੋਆਣਾ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਜਦੋਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਿੱਟੂ ਦੀ ਭੂਆ ਸਹਿਮਤ ਹੈ ਪਰ ਬਿੱਟੂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੱਦ 'ਤੇ ਅੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤਾਂ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਵੀ ਗਰਮਾਉਂਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਨੀ ਸੀ ਤਾਂ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਹੋਵੇ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਆ ਰਿਹਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਤਾਂ ਲਗਾਤਾਰ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾਈ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁੱਦਾ ਵੀ ਗਰਮਾਉਂਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਇਸ ਲਈ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਵਫਦ ਹੈ ਉਹ ਭਾਈ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਰਾਜੋਆਣਾ ਦੀ ਭੈਣ ਕੋਲ ਮੰਗ ਕਰਨਗੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਜਿਮਨੀ ਚੋਣਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਲੜਨ ਤਾਂ ਜੋ ਉਹ ਲੋਕ ਸਭਾ 'ਚ ਪਹੁੰਚਣ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਚੱਕਣ ਕਿਉਂਕਿ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘ ਜੋ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਜਿਹੜੀ ਸਜ਼ਾ ਵੀ ਪੂਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਭੱਜਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਅਹਿਮ ਮਸਲਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਬੰਦੀ ਸਿੱਖ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਬੈਠਾ ਬੰਦਾ ਚਾਹੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲੇਵਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕਿਸੇ ਕੋਨੇ 'ਚ ਵੀ ਬੈਠਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੀ ਇੱਛਾ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਾਤੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬੱਚੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ 'ਤੇ ਗੱਲ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਹਿੰਦੂ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਮਨ 'ਤੇ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਾਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੁਡਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਕਾਰਵਾਈਆਂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੈ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਪੀਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਫੈਸਲਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਸਾਰਾ ਦਿੱਲੀ ਦਰਬਾਰ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੁਡਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਵੀ ਕਰ ਲਿਆ ਚਿੱਠੀਆਂ ਵੀ ਲਿਖਤੀਆਂ ਪਰ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਹਾਲੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਅਤੇ ਹੋਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਅਤੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਅਤੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਢਿੱਡ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਪਰ ਹਲੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਨਾਲ ਕਿ ਉਹਦਾ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਪਣੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਲਾਲਚ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਸਿੰਘ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਲਾਲਚ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਵੀ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਲਾਲਚ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਫਾਇਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੀ ਇਹ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਈ ਸੀਗੀ ਕਿ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਹਿਸਟਰੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੋਈ ਉਸ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਉਹ ਬੰਦਾ 6 ਮਹੀਨੇ ਜਿਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਸੋ ਉਸ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੁਹਰਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੀਆਂ ਸਥਿਤੀਆਂ 'ਚ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ
पर चलो जो गल्लां कीतियां उहदे मुताबिक कोर्टां ने सज़ा दी, जो साडा प्रोसीजर है अदालतां ने सज़ा दी, तो सज़ा तो भी ज़्यादा कैदां कट चुके ने, कोई 30 साल कट गया, कोई 28 साल कट गया, कोई 32 साल कट गया, सारे कैदां कट गए, हले भी गौरमेंटां उन्हां नूं छड्डण दा विचार नहीं कर रही, सोच नहीं रही। एक किस्म की जाति ले लो, हुणे हुणे जिहड़ा राजीव गांधी मारिया सी जिन्हां ने उत्थे लंका दे विरुद्ध तमिलनाडु दे विच, वह बंदा भी रिहा करता सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक, तो उत्थों का चीफ मिनिस्टर ने उन्हूं जफ्फी पा के उहदा स्वागत किया। तो अपने इन्हां सारिआं नूं तुसीं लै लो भी दविंद्रपाल भुल्लर भुल्लर जी है जिहड़े, उन्हां दी सुप्रीम कोर्ट ने सज़ा माफ़ करती, सारे आर्डर हो गए भी इन्हें छड़ दिओ, दिल्ली गौरमेंट टिक्का लाई बैठी है वो नहीं छड़ रही, हालांकि भुल्लर उहदे ते लिखदे आ कि बड़ा खतरनाक बंदा जी, इहनूं छड़ता तां पता नहीं की होजू, हालांकि वह बेचारा मैंटली अपसैट है, मेरे हल्के का पिंडा उहदा बड़ा बहुत ही नेक इंसान से, पर समय दीआं परिस्थितियां ने उस गल्लां दे विच लिआंदा। सो अज असीं सारे इस गल ते कुदरती संगरूर दी बाई इलैक्शन आ गई, यह भी एक हीला वसीला हुंदा है, हर हीला असीं वरतना उन्हां अपने भरावां नूं छुड़ाउण दी खातर, कोई हीला असीं बाकी नहीं रहण देना, जिवें सारे इस वेले पंजाबी इकट्ठे होए ने। सो जिवें अपना 1999 दे विच मान साहब नूं बाहर लिआंदा सी इलैक्शन दे विच खड़ा होकर, जेल दे विच ही उह बैठे सीगे, तो उस वेले वड्डी गिणती नाल जिता के उन्हां नूं आपां बाहर लेके आंदे सी। इवें जी कि हुण जिहड़े साडे बंदी सिंह है, चाहे वह हवारा जी ने, चाहे भाई राजोआणा जी ने, चाहे भाई दविंद्रपाल भुल्लर जी ने, होर ने 10-11 बंदे ने, सारे जिन्हें भी है असं कहने, कोई किसी का साथों ना रह भी सकता, किन्ने भी है जिन्हां ने इस पासे लैण दे विच ने, सारे अपनी सजावां पूरियां करके ज़्यादा कैदा कट चुके ने, उन्हां नूं असीं बाहर कढ़ाउणा। सो उस कड़ी दे विच भी एक फैसला आया फिर सारयां दा रल मिल के, भी जिवें सारे आपां इस गल दे उत्ते इकट्ठे होए हैं, सारे एक लैण ते चले हैं आपां उन्हां नूं छुड़ाउण दी खातर, ते नाल नाले पार्लीमेंट भी साडे कोल एक वसीला आ गया, हालांकि इन्हां परिवारों वास्ते पार्लीमेंट की चोण कोई अहमियत नहीं रखती हैगी, कोई वड्डी गल नहीं हैगी इन्हां वास्ते, गल तां एक हीला वसीला उस गल दा आ गया, साडे कोल एक वधिया सुनहरी मौका आ गया कि उन्हां बाहर कढ़ाउण दा। सो इस करके फैसला हुण फिर उही आया कि जिहड़ी एक बंदी सिंघां दी कमेटी बनी हुई है, साडे चंगे चंगे जिहड़ियां पंथक जथेबंदियां ने, बाबा निहाल सिंह हरियां बेलांवाला, बाबा धुम्मा जी, अकाल तख्त दे जथेदार साहब, होर सारिआं ने भी इहदे ते भी आपां इस नूं भी करके वेखो, जे इहदे च कोई उह बंदी सिंघां दा फायदा हो जाए, तो इस कोई बंदी सिंघां दे विच्चों ही कोई ना कोई परिवार का कोई जिहड़ा मैंबर है वह उठाया जाए। सो असी उस कड़ी दे विच ही अज बीबा जी नूं असी बेनती करन दे लई सारी पार्टी आए हैं, सारे इकट्ठे होकर भी तुसीं इह जिहड़ी सारी सारी लोकां दी मंग है, सारे पंथ की मंग है, पंथ जथेबंदियों की मंग है, भी आप बंदी सिंघां दे विचों सब तो वड्डी इन्हां दी बहुत वड्डी कुरबानी है, तुहानू दसीए इन्हां दा भरा बिल्कुल नौजवान सीगा, छोटी उम्र दा ही कुआरा ही सीगा हले, भाई हरपिंदर सिंह गोल्डी, वह भी उस वेले 92 दे विच कालो साहब बठिंडे SSP हुंदे सी, बहुत माड़ा SSP सी, मैनूं कहण दे विच कोई झेव नहीं, मैनूं पता उहदा क्योंकि बठिंडे नाल मैं संबंध होण करके, वह मारिया धक्के नाल फड़ के, इन्हां दी सिस्टर वड्डी जिहड़ी बहुत ही काबिल सीगी उन्हों शहीद किया, इन्हों के घर का समान सारा चक के लै गए, जानी इन्हों बाप से बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया, बहुत ज़्यादा इन्ना तशद्दुद झलिया इस परिवार ने, जानी लोग कंडे खीरे परिवार वो पिंड ही छड़ गया सी, इन्हों का पिंड भी मेरे हल्के पैंदा महाराज पिंड, वो भी हार के पिंड ही छड़ गए से, उतों इन्ना जुल्म तशद्दुद उत्थे कर रहा है, जानी इस परिवार बहुत वड्डी कुरबानी वाला परिवार नूं फिर असी सोच के सारे राजोआण साहब की सिस्टर ने इस करके असी सारे इहदा फैसला सी, बेनती करके सारी पार्टी इन्हां नूं बेनती कर रहा है, सानू आस है कि साडी बेनती नूं इह बीबा जी जरूर प्रवान कर लैणगे, इहदे नाल शायद साडे उन्हां भरावां दा सारयां दा भला होवे, लोकां दा फतवा जिहड़ा बहुत वड्डी गल हुंदी है, अखीर फिर डेमोक्रेसी दे विच साडा इह हल है, दूजा एजीटेशनां हुंदियां ने, धरने मुजाहरे हुंदे ने, गलबात दा रस्ता हुंदा है, तो एक डेमोक्रेसी का रस्ता है, असीं सारे रस्ते अपना रहे हैं, तो वाहिगुरू लगता है सानू भी हौली हौली जो असीं सारे इकट्ठे होकर करांगे तो कृपा जरूर करेगा। पहली गल है जिहड़ी सत सिकंदर सिंह मलूका जी ने तुहानू सारा ही वरतांत तुहाडे सामने रखता है कि इस वेले जे पंजाब दा ते कौम दा ते समुचे सिख जगत दा जे सब तो अहम मसला तो बंदी सिंघां दा जिहड़ा जथेदार श्री अकाल तख्त साहिब ने भी जिहदे बारे आदेश जारी किया है और जथेदार श्री अकाल तख्त साहब वालों दिते हुए सदे के उत्ते ही जिहड़ा उन्होंने कल सवेरे जारी किया उहदे उत्ते श्रोमणी अकाली दल की कोर कमेटी की मीटिंग हुई। कोर कमेटी की मीटिंग दे विच उस सदे नूं प्रवान करके
तय किया गया कि बंदी सिंह परिवारों के विचों ही जिहड़ा आ उम्मीदवार बनाया जाए और असी सारिआं नूं सांझा सद्दा दिंदे हां कि सारे ही जिहड़े बंदी सिंघां दे परिवार तों उम्मीदवार बनाया जा रहा सारे उन्हां दी मदद करन और फिर सारा कुछ सोच के विचार के कौन उम्मीदवार बन सकता है तो भावें कि प्रोफेसर दविंदरपाल सिंह भुल्लर ने वो भी बड़ी वड्डी अहम शख्सियत ने क्योंकि फिर उस तों बाद भाई जगतार सिंह हवारा ने जां होर बंदी सिंह ने ते भाई बलवंत सिंह राजोआणा जिन्हां नूं श्री अकाल तख्त साहिब ने जिंदा शहीद का खिताब दिता है। जिंदा शहीद का खिताब अपने आप च बहुत वड्डा अहमियत रखता तो एक तरह का हिस्टोरीकल उन्होंने जिहड़ा आ सन्मान दिता होया श्री अकाल तख्त साहिब ने और फांसी के तख्ते ते खड़ोते कोई उन्होंने फांसी कोई रद्द नहीं की गई अज भी फांसी उन्होंने स्टैंड कर दी है स्टे हुई है कि जिहड़ी पटीशन पाई हुई है और सारा कुछ विचारन तो बाद और इस परिवार की इस साड़ी भैन की बीबा कमलदीप कौर की उस कुरबानी मद्देनज़र रखदिया होया भी कि इन्ह की वड्डी भैन जिहड़ी कि अजे नवी व्याही सी ते जिन्हों गोलियां मार के शहीद कर दिता गया जिन्हां दे भाई नूं उस समय 1992 दे विच गोलियां मार के शहीद कर दिता गया इस सारी कुरबानी मद्देनज़र रखदिया होया ते बंदी सिंघां दे परिवार होने करके भाई बलवंत सिंह राजोआणा जी की भैन होने करके फिर श्रोमणी अकाली दल ने जो फैसला लिया है उस संबंधी इन्हों अपील करने वास्ते आए हैं कि ये उम्मीदवार बन और जिमनी चोण जी संगरूर लोग सभा की उहदे विच उम्मीदवार बन के ते जिहड़ी कौम नूं उम्मीद है जिहड़े पंजाब दे लोगों नूं उम्मीद है ते जिहड़े बंदी सिंघां दी रिहाई की उम्मीद ला के बैठे है उन्हां दी ये उम्मीद पूरी करन और सब तो वड्डी गल है कि साडी भैन बीबा कमलदीप कौर ये ग्रैजुएट ने इन्होंने बी ए भी पास की हुई है और दूसरी गल जी क्योंकि इस पास इस करके भी तुरे हैं कि 550 साल के उत्ते देश की सरकार ने भी नोटिफिकेशन जारी करता 9 सिखां बारे 9 बंदी सिखां बारे कि इन्हों रिहा किया जाए तो भाई राजोआणा जी की फांसी की जी सज़ा उम्र कैद च तब्दील की जाए हुण केंद्र सरकार गुरु नानक सच्चे पातशाह जी के 550 साल के उत्ते भी हुक्म करके भी लागू नहीं कर रही विरोध कर रही है और प्रोफेसर दविंदरपाल सिंह भुल्लर जिन्हां बारे सुप्रीम कोर्ट ने कहता कि सानू कोई इतराज़ नहीं इन्हों रिहा करन च उन्हां दी फाइल जिहड़ी है केजरीवाल साहब के टेबल पर पई है और जिहड़े मैंटली अपसैट ने जिहड़े शरीरक तौर पर रोगी ने उन्हां भी रिहा नहीं किया जा रहा दूजे बन्ने राजीव गांधी के कातल जिहड़े ने एजी प्रारी वलन जिहड़े ने उन्हां नूं 31 सालों बाद रिहा कर दिता जाता है और मेरा ख्याल है कि देश दे विच किसी मुख्यमंत्री ने संविधानक अहुदे ते बैठे हुए ने एडा वड्डा माण ते सन्मान उन्हूं दिता आ हाँ जी क्योंकि इन्हां गल्लां दे नाल लोकां दीआं भावनावां जुड़ियां हुंदियां ने ये कोई जाति काम वास्ते कोई नहीं तुरे सीगे कोई आपदे लाभ वास्ते नहीं सी तुरे एक भावनावां विच बह के जे कीता ते सजावां देतियां सजावां कट लईआं सजावां दुनिया दुनिया कट लईआं इस करके जिहड़ा आ सरकारां बेइंसाफी कर रही ने कानून की उलंघना कर रही ने संविधान की उलंघना कर रही ने मनुखी अधिकारां की उलंघना कर रही ने उन्हां दे बारे फिर उन्हां नूं जिहड़ा आ ये कदम जिहड़ा श्रोमणी अकाली दल वल्लों ते समुचे सिख पंथ की मंग नूं मुख रखदिआं होइआं बंदी सिंघां दे परिवार विच्चों इस शहीद परिवार नूं जिहड़ा आ मानता दिता जा रहा और नाल ही श्रोमणी अकाली दल का वफद रातीं सरदार सुखबीर सिंह बादल होरां दी अगवाई दे विच और एडवोकेट सरदार हरजिंदर सिंह धामी जिहड़े प्रधान ने श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी वो सारे जाके सरदार सिमरजीत सिंह मान जिन्हां नूं खुद सिख कौम ने 1999 दे विच चोणां दे विच खड़िआं करके जेल दे विचों बाहर लिआंदा सीगा उन्हां नूं अपील करन वास्ते गए सीगे कि सारे ही आपां एकमत हो के एकजुट हो के बंदी सिंह दे परिवार चों इलैक्शन लड़ा के जिता के ते आपां बाहर लियाईए और सानू आस है कि वो भी इस अपील नूं मंजूर करनगे और नाल ही भाई बलवंत सिंह राजोआणा भाई जगतार सिंह जी हवारा प्रोफेसर दविंदरपाल सिंह जी भुल्लर भाई परमजीत सिंह भ्योरा भाई जगतार सिंह जी तारा
भाई गुरदीप सिंह जी खेड़ा जिहड़े 32 साल तो जेल च बंद ने, भाई लखविंदर सिंह लखा, भाई गुरमीत सिंह, भाई शमशेर सिंह जिहड़े कि जां दिल्ली सरकार दे कैदी ने, जां चंडीगढ़ यूटी दे कैदी ने, ते जां कर्नाटका सरकार दे कैदी ने। ते इहदे विच केंद्र सरकार बड़ा वड्डा रोल अदा कर सकदी है, ते सूबा संबंधित सरकारां जिहड़ियां रोल अदा कर सकदियां है। इस करके जिहड़ा आ ये कदम पुटिया जा रहा, तो अज बीबा जी ने अपनी भैन को अपील करने वास्ते आए हैं। एक वफद के रूप के जो श्रोमणी अकाली दल की कोर कमेटी ने फैसला करने तो बाद सरदार सुखबीर सिंह बादल होरां ने भेजा है, सानू आस है कि साड़ी भैन जी साड़ी बेनती जिहड़ी है वह अपील जिहड़ी है वह प्रवान कर। सत्कारयोग सीनियर आगू अज साडे घरे आए ने, बहुत ही सब तो पहला तो सारिया का असं बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। जिस तरह दियां भावनावां पहलां भी श्री अकाल तख्त साहब जी तो रखिया गई ने, आदेश दिता श्री अकाल तख्त साहब जी के जथेदार साहबान जी ने, उस तो बाद बंदे सिंघां दी रिहाई दे लई बहुत लंबे समय तो संघर्ष चल रहा, तो जिहड़े साडे सीनियर आगू अज बेनती करन आए ने असी इन्हां दा बहुत बहुत सतिकार करदे हां जी। तो वीर जी राजूआणा जी दे नाल अज असी मुलाकात करन जा रहे हां इस तों बाद, तो उस तो बाद वीर जी राजूआणा जी जो भी कहेंगे वो सानू मंजूर होएगा जी। वीर जी राजूआणा जी मतलब सारी बेनती सारिया भावनावां असी वीर जी राजूआणा जी दे नाल जाके सांझिया करांगे, तो वीर जी राजूआणा जी का जो भी फैसला होएगा फिर असी सारी कौम नू दस देंगे। जिमनी चोन दे विच हुण कितने कितने सिख जथेबंदियां या सिख जिहड़े कम्युनिटी हैगे सारे वो एकजुट हो रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ कि दूजी विरोधी पार्टियां नू हरा के तुहानू एक लेवल ते पहुँचाया जा सके, एक जगह ते बिठाया जा सके ताकि तुसीं हरेक दी आवाज़ जिहड़ी आ पार्लीमेंट च रख सको। बिल्कुल जी, पूरे खालसा पंथ नू मतलब अपील है सिंह साहिबान जी दी बंदी सिंघां दी रिहाई ते मतलब एक बहुत बड़ा बल मिलेगा जी। चोणा लड़ सकी मतलब इस करके मैं कहा कि असी परिवार जिहड़े आ समर्थ हाँ असी चोणा लड़न तो, पर अज जदों मतलब साढ़े सीनियर आगू साढ़े को आए ने साडा साथ दे रहे ने श्रोमणी अकाली दल, तो उस टाइम फिर असी वीर जी नाल मुलाकात करांगे जी, तो वीर जी का जो भी फैसला होएगा असी तुहानूं दस देंगे जी। हक ते सस्ती खबर लई लाइक ते सबसक्राइब करो पंजाब दा नंबर एक डिजिटल चैनल फैक्ट न्यूज़।